السلام علیکم. ریل کا سفر انتہائی پر لطف ہوتا ہے. گزرتے ہوئے نظارے دیکھنا، طرح طرح کے کھانے ٹرائے کرنا اور مختلف لوگوں سے ملنا بہت ہی اچھا لگتا ہے. پاکستان ریلویز نے حال ہی میں کئی ریل گاڑیوں کی کمرشل مینجمنٹ پرائیویٹ کر دی ہے، جو کہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت چلیں گی. عام حروف میں کمرشل مینجمنٹ یہ ہے کہ ریلویز نے اپنے ریسورسز کی کمی کو پرائیویٹ کمپنی کے ذریعے پورا کیا ہے. خیر، یہ کمرشل مینجمنٹ مسافروں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوتی ہے، کیونکہ وہ اپنی مارکیٹنگ کے لیے اور مسافروں کو اپنی ٹرین پر اٹریکٹ کرنے کے لیے بہت اچھی سروسز فراہم کرتے ہیں. حال ہی میں ملتان اور کراچی کے درمیان چلنے والی ٹرین 25 اپ اور 26 ڈاؤن بہاؤالدین ذکریہ ایکسپریس 22 اپریل سن 2022 کو پرائیویٹ ہوئی ہے، اور ایک کمپنی ایس ایس آر گروپ نے اس کی باغ دوڑ سنبھالی ہے. میں نے 22 اپریل 2022 کو ملتان کینٹ ریلوے اسٹیشن سے اس ٹرین کی افتتاحی تقریب کو آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا، اور افتتاحی تقریب کے فوراً بعد 26 ڈاؤن بہاؤالدین ذکریہ ایکسپریس پر پہلے ہی دن ملتان کینٹ سے حیدرآباد جنکشن تک سفر بھی کیا تھا. اس سفر میں میں نے ایس ایس آر گروپ کی طرف سے دی گئی سروسز کا مکمل ریویو کیا. تو چلیں اس سفر کو ملتان کینٹ اسٹیشن سے شروع کرتے ہیں. ڈپارچر وسل ہو گیا ہے، اللہ حافظ. تھینک یو سو مچ فرینڈز، اللہ حافظ. ضرور ضرور، اللہ حافظ. وسلز بڑی زبردست ہیں. آج ہے 22 اپریل 2022، اور ملتان کینٹ ریلوے اسٹیشن سے 26 ڈاؤن بہاؤالدین ذکریہ ایکسپریس ڈپارٹ کر رہی ہے. آج کے اس سفر کی خاص بات یہ ہے کہ بہاؤالدین ذکریہ ایکسپریس آج سے پرائیویٹ ہو گئی ہے. ایس ایس آر گروپ کے تحت یہ پرائیویٹ کی گئی ہے، اور آج پہلے ہی دن، افتتاح کے پہلے ہی دن میرا ٹریول ہے ملتان کینٹ ریلوے اسٹیشن سے حیدرآباد جنکشن تک، یا پھر شاید کراچی تک، یہ ابھی کنفرم نہیں ہے، یہ سفر کے دوران ہی پتہ لگے گا. تو انشاءاللہ تعالی اس سفر کے دوران میں اس ٹرین کا ریویو کروں گا، اس ٹرین کی سروسز کا ریویو کروں گا، اور دیکھوں گا کہ کیا ایسی سروسز ہیں جو ڈفرینٹ ہیں پرانے ٹینیور کے اندر اور اس ٹینیور کے اندر، اور مسافر کیا ایسی سہولیات ہیں جن سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو چلیں، ملتان اسٹیشن کا یارڈ آلموسٹ کلیئر ہونے والا ہے، چلتے ہیں اپنی کوچ میں. میرا ٹریول ہے آج بزنس کلاس کوچ میں، اور میری کوچ جو ہے وہ نئی سی این آر کوچ ہے. گرمی بہت زیادہ ہے، اور آج انوگریشن سیرمنی کور کرتے ہوئے بالکل گلا سوکھا ہوا ہے، کیونکہ آج رمضان المبارک کا روزہ بھی ہے، میں روزے سے بھی ہوں. تو تھوڑی دیر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں آرام کرتے ہیں، اور پھر آگے کا سفر کنٹینیو رکھتے ہیں. لیڈ پر آج اے جی 30 6029 ہے، جس کے سویٹ سے وسلز تو آپ نے سنی لیے. تو یہ سویٹ سے وسلز سنتے ہوئے اپنا سفر کریں گے پنجاب سے لے کر سندھ تک کا. تو ساتھ رہیے گا. ٹوینٹی سکس ڈاؤن بہاؤالدین ذکریہ ایکسپریس میں میرا سفر شروع ہو چکا ہے، اور بزنس کلاس میں آج ٹریول کر رہا ہوں. اس کا ملتان سے لے کر کراچی تک کا ٹکٹ بزنس کلاس میں 3850 روپے ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ ابھی فی الحال یہ پورا جو 6 لوگوں کا کیبن ہوتا ہے یہ میرے ہی پاس ہے، کیونکہ اور کوئی مسافر نہیں ہے ابھی اس میں. ہو سکتا ہے آگے سے کوئی اس میں چڑھے، لیکن ابھی فی الحال یہ اٹس آل ود می. تو بڑا اچھا انٹیریئر ہے اس کا، میں آپ کو دکھاتا ہوں. پنکھا بھی لگا ہوا ہے، لائٹ بھی لگی ہوئی ہے، اور اے سی بھی لگا ہوا ہے جو چل کر رہا ہے اس وقت. اس کے علاوہ یہ جو اسٹڈی لائٹس ہیں، اسٹڈی لائٹ کہہ لیں یا جو بھی آپ کہہ لیں لیمپ، یہ ورکنگ کنڈیشن میں، بہت عرصے بعد ایسا ہے کہ میں نے کسی بزنس کلاس کوچ میں یہ ورکنگ کنڈیشن میں دیکھی ہوں. تو بڑا اچھا،
और बेडिंग भी इन्होंने मुझे प्रोवाइड कर दी है, एक अदद तकिया और एक अदद कंबल। जिस हिसाब की ठंड है, लगता तो ऐसे ही है कि रात को बहुत ज़्यादा ठंड हो जाएगी। ये टेबल है जिसे खाना खाते हुए या जो भी कुछ सामान वगैरह रखना हो उसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में ये ग्लास होल्डर्स हैं दो, डस्टबिन भी मौजूद है और साथ में मोबाइल चार्जिंग के लिए USB पोर्ट भी दी गई है। सामान आप अपनी सीट्स के नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने अपने बॉक्स को रखा है, सूटकेस को। सीट्स बिल्कुल नई हैं अभी, इस पर प्लास्टिक भी चढ़ा हुआ है। तो इसके अलावा सेंटर बर्थ और लगेज रखने के रैक्स बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। अगर बड़ी फैमिली ट्रैवल कर रही हो तो आराम से लगेज इसमें सेट हो जाता है। फैन स्विच और लैंप स्विच लाइट का। इसके अलावा LCD TV भी लगा हुआ है, अभी ऑन नहीं है ये, देखते हैं कि अभी ये ऑन करते हैं या नहीं। इसका रिमोट वगैरह भी ये प्रोवाइड करेंगे, फिर देखेंगे इस पर कौन कौन से चैनल्स आ रहे हैं। ये कोच का हॉलवे है और ये हमारे कैटरिंग के वेटर स्टाफ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके जनाब? अल्लाह पाक की रहमत हुए सर। क्या नाम है आपका? लियाकत अली, चेयर नाम मैं नाम से मशहूर हूँ। अच्छा माशाल्लाह। तो क्या सर्विसेज दे रहे हैं आज आप हमें? सर जी आज तो सर्विस अफ्तारी देंगे। अच्छा सही, तो अफ्तारी में क्या क्या मेन्यू है? दो खजूर है, केला है और समोसे है। अच्छा, और बिरयानी है। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। चले रोज़े से हैं हम भी, इंशाल्लाह ताला अफ्तारी के वक्त देखते हैं। अल्लाह पाक सबका रोज़ा मुबारक टाइम से खुलेगा तो इंशाल्लाह सबको बिल्कुल मिलेगा। और ये भी बताएं ना कि आप बाकी जो मुसाफिर हैं, हाँ जी, उनको किस तरह से आप उनका ख्याल रखेंगे? इंशाल्लाह ताला उनको भी अफ्तारी देंगे। एक नज़र अब इसके टाइम टेबल पर डालते हैं। 26 डाउन बहाउद्दीन ज़करिया एक्सप्रेस मुल्तान से 4 बजे शाम में चलने के बाद ये पहला स्टॉप करती है शुजाबाद, फिर ज़रीफ शहीद गिलावाला और फिर लोधरा जंक्शन पहुंचती है। इस ट्रेन की कामयाबी की एक बड़ी वजह यह है क्योंकि इसका शुजाबाद, ज़रीफ शहीद और गिलावाला पर स्टॉप है और जाहिर सी बात है इन इलाकों में रहने वाले लोग जब कराची जाते हैं तो उनके पास सिर्फ इसी ट्रेन का ही ऑप्शन होता है, तो जो इस ट्रेन को और मकबूल बनाती है। फिर इसके अलावा तो ये बावलपुर के बड़े शहर समासट्टा जंक्शन, मुबारकपुर, डेरा नवाब साहिब, लियाकतपुर, फिरोज़ा खानपुर जंक्शन, यहाँ तक भी जितने भी ये शहर हैं या कस्बे हैं यहाँ से बहुत ही ज़्यादा सवारी इस ट्रेन पे इस ट्रेन की सर्विसेज को इस्तेमाल करती है। फिर ये जनाब रहीम यार ख़ान सादकाबाद से होती हुई घोटकी सिंध पहुँचती है रोड़ी, ये इसका रात का सफ़र है सारा। मेहराबपुर, दौड़, नवाबशाह, शहदादपुर, टंडो आदम और फिर सुबह ही सुबह 5 बजे इसका हैदराबाद जंक्शन का टाइम है और फिर कोटरी, जंपीर, जंगशाई, लांडी और फिर मेरे होम सिटी ड्रिग रोड, कराची कैंट और कराची सिटी। तो ये इसका टाइम टेबल है और टोटल वक्त जो ये लेती है कराची से लेकर मुल्तान या मुल्तान से लेकर कराची तक वो बनते हैं 15 घंटे और 35 मिनट। तो बहुत अच्छी सहूलत है, आप शाम में बैठें मुल्तान से और सुबह ही सुबह जो है आप कराची पहुंच जाएं। इसी तरह शाम में आप बैठें कराची से और अगली सुबह के अर्ली आवर्स में आप मुल्तान पहुंच जाएं। तो बहुत अच्छी सर्विस है। सारे जो साउथ पंजाब के इन शहरों के लोग हैं उन्हें इस्तेमाल करना चाहिए इस ट्रेन को अपने सफ़र के लिए। देखते हैं अब आगे क्या सूरत हाल रहती है। अच्छा ये भी आपको बताता चलूं कि मैं तो अभी बिज़नेस क्लास में ट्रैवल कर रहा हूं लेकिन इसमें एसी स्टैंडर्ड और इकोनॉमी क्लास की सहूलत भी मौजूद है और जो उनका किराया है वो आप ये इधर स्क्रीन पे देख सकते हैं। इतना ज़्यादा मुझसे बोला नहीं जा रहा है अभी क्योंकि रोज़ा बहुत ज़्यादा लग रहा है। तो बहरहाल यहाँ से आप जो हैं सारे किराए वगैरह मुख्तलिफ क्लासेस के पढ़ सकते हैं।
26 डाउन बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस अब शुजाबाद रेलवे स्टेशन पहुंच रही है और साउथ पंजाब का एक बहुत ही इम्पोर्टेंट शहर है, कस्बा है और काफ़ी लोग इधर से इस ट्रेन में सवार होते हैं। अभी आप खुद ही देखेंगे प्लेटफॉर्म पर कितने ज़्यादा लोगों की तादाद मौजूद है और यही वजह है साउथ पंजाब के रेलवे स्टेशंस को कवर करने की वजह से ये ट्रेन बहुत ज़्यादा कामयाब है। बहुत ही नीट एंड क्लीन रेलवे स्टेशन है, प्लेटफॉर्म पर ज़रा सी भी बहुत ही कम गंदगी मुझे नज़र आ रही है। उतरते हैं ज़रा नीचे शुजाबाद पर। वाह, AG30 के इसी विसल के हम दीवाने, तो चलें ये सुन के वापस अपने कोच में सवार होते हैं। शुजाबाद रेलवे स्टेशन से रवाना हो रहे हैं। ट्रेन के बाकी स्टाफ से भी थोड़ी बहुत सलाम दुआ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या नाम है सर आपका? जी मुनव्वर नाम है। मुनव्वर भाई, क्या आप इधर सर्विसेज अपनी दे रहे हैं? सर्विस अभी जो चीज़ देंगे उसी पेमेंट हो जाएगी। ठीक है, अभी फिर गाड़ी के पास फिर कम्प्लीमेंट्री गाड़ी सर। अच्छा, फर्स्ट टाइम सही। अभी आपको प्रॉपर डाइनिंग कार मिला है या पेंट्री कार? ये पेंट्री कार है, ये जनरेटर के अंदर ये किचन बना हुआ है जैसे जी। बिल्कुल पेंट्री कार जिसे कहते हैं। चलें आपकी पेंट्री कार का भी विजिट करेंगे थोड़ी देर में और देखेंगे क्या उधर सहूलियात हैं। शुक्रिया। जैसे ही ज़रीफ़ शहीद गुजरे कॉम्प्लीमेंट्री अफ्तारी सर्व करने के लिए आ गए हैं यहाँ के। जी भाई, क्या लेके आए हैं? जी भाई, इसमें समोसा है और एक दो केले हैं, खजूर हैं और भी कुछ है। अच्छा, चलें तो ले लें इसमें एक डब्बा। जी भाई, चलें, बहुत शुक्रिया जी। ये आज कॉम्प्लीमेंट्री है सारा? हाँ जी, आज कॉम्प्लीमेंट्री है सारा। अच्छा, और सबको देंगे? बिजनेस क्लास, एसी और इकोनॉमी वालों को भी देंगे? हाँ जी, ये इकोनॉमी के लिए लेके जा रहा हूँ सबके। चलें, बहुत शुक्रिया। चलिए सर, आप भी जा रहे हैं? जी जी, चलें सर। ये एक बहुत अच्छा जेस्चर SSR ग्रुप की तरफ से, अफ्तारी इन्होंने सर्व की है और जितने लोग भी ट्रैवल कर रहे हैं रिगार्डलेस ऑफ देयर ट्रैवलिंग क्लास, चाहे वो बिजनेस क्लास में हो, एसी स्टैंडर्ड में हो या इकॉनमी क्लास, उन सबको उन्होंने आज ये इफ्तारी बॉक्स सर्व किया है। तो जैसे ही इफ्तारी होगी इसको देखेंगे भी कि क्या इसके अंदर आइटम्स हैं और इसको फिर इससे रोज़ा इफ्तार करेंगे। इकॉनमी क्लास के मुसाफिरों को SSR ग्रुप की तरफ से आज पहले ही दिन कॉम्प्लीमेंट्री अफ्तारी दी जा रही है। सर, आप पहले भी ज़िक्रिया एक्सप्रेस में ट्रैवल करते रहे हैं, तो आज से पहले आपको कभी सफ़र के दौरान ऐसे कॉम्प्लीमेंट्री चीज़ मिली है? नहीं। तो कैसा लग रहा है इसके प्राइवेट होने पे आपको? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। चलें, शुक्रिया। कुछ और मुसाफिरों से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, कहाँ से कहाँ तक सफ़र कर रहे हैं आप? भाई ना, मुल्तान से जा रहे हैं घोटकी। मुल्तान से घोटकी? जी। पहले भी सफ़र करते रहे हैं ज़िक्रिया में? जी। आज इसको, आज ये प्राइवेट हो गई है, आपको पता है? जी, मुझे पता है। अच्छा, तो
ये जो इन्होंने अफतारी बांटी है पूरी ट्रेन में, तो क्या ख्याल है इसके बारे में आपका? भैया बहुत ही अच्छा निज़ाम है माशाल्लाह, अल्लाह पाक और भी तरक्की दे, और दुआ है कि अल्लाह पाक हमारे देश में और भी तरक्की दे। जनूबी पंजाब के एक और मशहूर शहर गेले वाला जो है ट्रेन पहुंच रही है। मुल्तान रीजन के ये जो तीन शहर हैं, ज़रीफ़ शहीद गेले वाला और पहले जो आया था शुजाबाद, ये बड़े इम्पॉर्टेंट शहर हैं और काफ़ी इधर से जो लोग हैं वो ट्रेन का सफ़र भी करते हैं, तो इसी वजह से बहाउद्दीन ज़करिया एक्सप्रेस इस रीजन की मोस्ट फेवरेट ट्रेन है। बड़ा अच्छा डोम्स वाला इसकी स्टेशन बिल्डिंग है। SSR ग्रुप के तहत जो बहाउद्दीन ज़करिया एक्सप्रेस चल रही है उसका सिक्योरिटी स्टाफ मेरे साथ मौजूद है। कैसे हो भाई हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आप सुनाए सर कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक। आप बताएं कि इस सफ़र के दौरान आप क्या लोगों को सिक्योरिटी वगैरह प्रोवाइड करते हैं? हम लोगों को ये प्रोवाइड करते हैं कि जो मतलब सीटें वगैरह होते हैं उनको वो, और जो मतलब के लोग आगे पीछे भूल के सीटें वगैरह तब्दील कर लेते हैं उनको मतलब बताते हैं, और मतलब के जो निशाई जर्सी वगैरह हो उनका मतलब के ध्यान रखते हैं। तो लोगों के सामान वगैरह की भी हिफाजत आप देखते हैं? जी सर बिल्कुल। चलें ठीक है, चलते हैं ट्रेन में। जी ये गेले वाला रेलवे स्टेशन पर एक छोटा सा इंटरव्यू किया सिक्योरिटी स्टाफ से। अब चलते हैं ट्रेन में दोबारा, ट्रेन चल पड़ी है इससे पहले कि मैं रह ना जाऊं। फाइनली लोधरा जंक्शन पहुंच गए और प्लेटफॉर्म नंबर 3 पर इसको लगाया जा रहा है। इधर काफ़ी लोग मौजूद हैं इधर ट्रेन पे सवार होने के लिए, एक ही जगह ज़्यादातर लोग जमकट्टा लगा के खड़े हैं। हमने मुल्तान से लेकर यहाँ तक का सफ़र कॉर्ड लाइन के ज़रिए नहीं किया बल्कि मेन लाइन के ज़रिए किया है, जिसको टेक्निकल टर्म में लूप लाइन भी कहते हैं। जबकि लोधरा जंक्शन पर एक लाइन रायवंड कसूर पाकपतन वाली आकर भी मिलती है। ₹1878 की बनी हुई ये बिल्डिंग है, बहुत ही विंटेज बिल्डिंग है ब्रिटिश टाइम की, और बहुत ही ख़ूबसूरत भी है, बड़े अच्छे एस्थेटिक्स हैं यहाँ के और बड़े बड़े दरख्त भी लगे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। लोधरा जंक्शन के बोर्ड के पास मैं खड़ा हूँ और यहाँ पे सारे उन शहरों का नाम लिखा है जहाँ से, जहाँ के लिए आप यहाँ से ट्रेन चेंज कर सकते हैं, और AG-30 ने डिपार्चर विसल दे दिया है। बहुत ही ज़बरदस्त इसका विसल है, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है, और ऐसा लगता है मुझे जैसे किसी ने म्यूज़िक बजाया हो। चलें बैठते हैं ट्रेन में।
चाय सतलज पे से अभी गुजरे और कुछ ही देर में भावलपुर का बहुत ही ज़बरदस्त रेलवे स्टेशन आ जाएगा। और भावलपुर आने के कुछ ही देर बाद मेरे ख्याल समरसट्टा के आसपास कहीं अफ्तार का वक्त भी हो जाएगा, तो चलें देखते हैं। लोधरा के बाद अब भावलपुर रेलवे स्टेशन पहुंच गए और मगरिब से कुछ पहले का ही वक्त है, तकरीबन आधा घंटा होगा मगरिब होने में। भावलपुर रेलवे स्टेशन की बहुत ही आलीशान बिल्डिंग है, रात में बहुत ही खूबसूरत लगती है। काफ़ी लोग इधर मौजूद हैं ट्रेन में सवार होने के लिए। भावलपुर भी जनूबी पंजाब का एक बहुत ही अहम शहर है, नवाबों का शहर है, रियासत हुआ करती थी ये पहले पाकिस्तान बनने से पहले, और बहुत ही रिच सिटी है, कल्चरली रिच भी है, तो उसी मुनासबत से इसकी बिल्डिंग डिज़र्व करती थी अपग्रेड होना जो रिसेंटली की गई है। वालेकुम सलाम, आपकी वीडियो देखता हूँ, आपका फ़ैन। अच्छा, बहुत शुक्रिया भाई, कैंटीन हमारी आपसे मिलने है। अच्छा चलो, मेहरबानी, चाय पिलाएं आपको बोतल। नहीं, रोज़े से हूँ। अच्छा, बाकी दोबारा आया कभी तो इंशाल्लाह। क्या नाम है आपका? मुजम्मिल। ठीक है मुजम्मिल भाई, बहुत शुक्रिया। ये कैंटीन वाले भाई भाग भाग के आए मुझसे मिलने के लिए, आप लोगों की मोहब्बत है जिसकी वजह से पाक रेलोग्राफी इतना कामयाब है, थैंक यू सो मच। भावलपुर और समरसट्टा के दरमियान मौजूद हैं और ये सामने वसी और अरीज खेत मौजूद हैं जहाँ से अभी अभी गंदम की फसल काटी गई है और उसको अगली फसल के लिए तैयार किया जा रहा है। अच्छे खूबसूरत नज़ारे हैं, सूरज गुरूब होने में तकरीबन 20 से 25 मिनट बाकी हैं, जल्द ही फिर इफ्तार करते हैं। इफ्तार बॉक्स तैयार है और समरसट्टा जंक्शन हम पहुंच चुके हैं। समरसट्टा भी एक बड़ा इम्पॉर्टेंट जंक्शन है, यहाँ से भावल नगर का एक ट्रैक निकलता था जो आजकल बंद है। इसके अलावा मैं पहले भी बयान कर चुका हूँ, समरसट्टा से मेरी इमोशनल अटैचमेंट काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि मेरे जो पेरेंट्स हैं वो उन्होंने समरसट्टा में भी काफ़ी टाइम गुजारा है जो अपने चाइल्डहुड में, तो इस वजह से मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। सामने कोई ट्रेन भी पहुंची है इधर, मैं फॉलो नहीं कर रहा था इसलिए अभी फौरी तौर पे बता नहीं सकता हूं कौन सी ट्रेन है। मेरे ख्याल में ये शालीमार एक्सप्रेस है। जी बिल्कुल वही है, रेक की फॉर्मेशन से मैं पहचाना कि ये शालीमार एक्सप्रेस है। 6:45 हो गए और इफ्तारी का वक्त बिल्कुल हो चुका है, बाहर सूरज गुरूब हो चुका है, ट्रेन भी आहिस्ता आहिस्ता चल रही है। मेरे ख़्याल जो ड्राइवर साहब हैं वो भी इफ्तारी कर रहे हैं। पानी और शरबत मेरे साथ मौजूद है जो मैं लेके आया था मुल्तान से, और बोतल मैंने फ्रीज़ कर ली थी, और वही तरीका जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। हालांकि मैं 2:45 का निकला हूँ और अभी 7:15 हो रहे हैं, यानी कि 5 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन फिर भी आप देखें कितनी ठंडी है ये बोतल, और ये बड़ा कामयाब तरीका है। अगर जानना चाहते हैं इस तरीके के बारे में तो मेरी पिछली वीडियो ज़रूर देखें। रोज़ा इफ्तार करते हैं, अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें
ये नेमतें अदा की और ये तौफीक भी दी कि इतनी गर्मी में अपने रोज़े को बरकरार रख सकें। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। इफ्तार की दुआ मैं पढ़ चुका हूँ, एक तकरीबन एक डेढ़ मिनट मैंने एहतियातन ऊपर ही कर दिया है क्योंकि कोई टीवी या अजान की आवाज़ तो नहीं आ रही थी इधर, तो एहतियाती तौर पे मैंने गूगल से टाइम देखा और एक डेढ़ मिनट ऊपर ही मैं खोल रहा हूँ ताकि रोज़े का सही टाइम जो है खोलने का हो जाए। तो हम शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खजूर से रोज़ा इफ्तार किया, सुन्नत भी है। और जब आप पूरे दिन के भूखे प्यासे हों तो खजूर जो एनर्जी प्रोवाइड करती है वो कोई और चीज़ नहीं कर सकती। ठंडे ठंडे रूह अफ़ज़ा का कोई मुतबादल नहीं है। कोई भी पेप्सी आप सामने रख दें, कोल्ड ड्रिंक, सब फेल है। जो मज़ा रूह अफ़ज़ा का है वो किसी और चीज़ में नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। तो ये थी मेरी इफ्तारी आज की। सफ़र में हूँ तो जो मिला है अल्लाह का शुक्र अदा करके मैंने खाया है। अब नमाज पढ़ेंगे और फिर जाके देखेंगे जो पेंट्री कार है तो वहाँ पे खाने पीने का क्या इंतज़ाम है। तो भूख भी लगी हुई है ठीक ठाक। देखते हैं बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस की प्राइवेट रन में आज क्या डाइनिंग की क्या सहूलियात हैं। तो चलें कुछ देर में उधर पहुँचते हैं। अफ्तार हो चुकी है और पेंट्री कार में मैं अब पहुँच गया हूँ। सामने मेरे ये प्लेटर मौजूद है खाने का, तो यहाँ के जो बावर्ची साहब हैं उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कैसे हैं सर आप? आप ठीक ठाक, शुक्र अल्लाह का। तो ये ब्रोस्ट सर आपने बनाया है? जी मैंने बनाया। अच्छा, तो ये जो ब्रोस्ट है इसमें एक नान है, चिप्स हैं और क्वार्टर ब्रोस्ट। हाँ जी, क्वार्टर ब्रोस्ट है, एक नान है, चिप्स है, साथ रहता है और वो केचप है। तो ये प्लेटर कितने का है? ये 300 रुपए का। 300 रुपए का फ्रेश बनाया है? बिल्कुल ताज़ा फ्रेश बनाया। चले जी, बहुत अच्छा। इसके अलावा आपके पास क्या? इसके अलावा हमारे पास चिकन कौरमे का खाना होता है, बिरयानी होती है और वो चिकन दाल होती है। तो वो कितने का प्लेटर? वो भी 300 रुपए का देते। वो भी 300 का है। चलें अगर वो कोई प्लेटर बनता है तो वो भी देखते हैं। ये प्लेटर बन रहा है अब, प्लेटर बन रहा है। इसमें क्या क्या होता है? इसमें चावल डालते हैं, इसमें चिकन कौरमा डालते हैं, चिकन कढ़ाई। और ये दाल है, प्लेटर तैयार है तकरीबन। ये बिरयानी है और चिकन कढ़ाई, दाल और चिकन कढ़ाई के ऊपर धनिया की सीजनिंग भी की है साथ में। जनाब इसमें क्या नान वगैरह भी रखते हैं? इसमें नान रखेंगे, इसमें रायता और अचार रखेंगे। चले ठीक है। अचार है जी, ये शिकारपुरी अचार, ज़बरदस्त किस्म का। और ये दही का रायता फ्रेश बना हुआ है बिल्कुल। और ये प्लेटर तैयार है, इसको प्लास्टिक शीट में रैप करके और जो भी ऑर्डर करता है उसे पहुंचा देते हैं। सर आपने बताया था 300 रुपये इसकी कॉस्ट है? जी 300। चलें। चलें नान और टिश्यू लगा दिया है, अब इसको प्लास्टिक शीट से कवर करेंगे ताकि हाइजीनिकली ये लोगों के पास पहुंच सके।
ये प्लेटर तैयार है, बहुत ही ज़बरदस्त। अफ्तार करने के बाद अब कुछ खाना भी खाते हैं। जैसा है ये प्लेटर बनता हुआ मैंने आपको दिखाया था डाइनिंग कार या पेंट्री कार में, वो अब मेरी टेबल पे पहुंच गया। 300 रुपये कॉस्ट करता है ये प्लेटर, और मेरे ख़्याल में सफ़र में बहुत मुनासिब कॉस्ट है ये, क्योंकि इसमें दो तरह के खाने, एक बिरयानी है और चिकन कढ़ाई भी है, दाल भी है, तीन तरह के खाने, और आपके जायके के लिए अचार भी दिया गया है और रायता भी। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। सबसे पहले मैं ट्राई करूंगा दाल से। ज़बरदस्त, वाकई में फ्रेश है। ये मैं वीडियो के लिए नहीं कह रहा, वाकई में बहुत ही फ्रेश है। अब मैं ट्राई करूंगा चिकन कढ़ाई। वैसे तो अफ्तारी के बाद दिल चाहता है कि बंदा पानी पीता रहे, लेकिन खाना भी ज़रूरी है। आज बहुत भाग दौड़ की है तो भूख भी ज़बरदस्त लगी हुई है। थोड़ा अचार गोश्त की तरह जायका है इसका, ऐसा लग रहा है मैं अचार गोश्त खा रहा हूँ, बहुत अच्छा है। बिरयानी भी ट्राई करते हैं। आज का डिटेल्ड फूड रिव्यू है ये। अचारी बिरयानी है ये, वैसी नहीं है जैसे हमारे घर में पकती है। हमारे घर में या तो तय वाली बिरयानी बनती है जो कराची की फेमस है, या फिर यखनी वाला पुलाव, तो ये उससे डिफरेंट है, लेकिन फिर भी मुनासिब है टेस्ट। सफ़र करते हुए डेरा नवाब साहब भी पहुंच गए, और कुछ ही देर में खानपुर भी पहुंच जाएंगे, और खानपुर पर एक रेल फैन ने भी मिलने के लिए आना है। तो चलें जल्दी से खाना खाते हैं इससे पहले कि खानपुर आ जाए। खाने की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा थी, अभी तक मैं ख़त्म नहीं कर सका हूँ, ऐसा ऐसा खा रहा हूँ। और चाय पहुँच गई है कॉफ़ी के कप में, तो इसको अनरैप करते हैं और चाय पीते हैं। इफ्तारी में चाय एक लाजमी जुज़्व है। इफ्तारी के बाद जब तक चाय ना पियो ऐसा लगता है कि कुछ मिसिंग है लाइफ में। ये चाय है जनाब, मैंने ही उन्हें कहा था कि चाय अच्छी होनी चाहिए, तो शक्ल से तो बहुत अच्छी लग रही है, तो इसको पीता है। वाह मज़ा आ गया, सही पकी हुई चाय है, और है तो ये उसकी ऑलपर्स या मिल्क पैक की, लेकिन बहुत मज़े की है। ऐसा लग रहा है कि आंखें खुल गई, पूरे दिन की थकन एक सिप में दूर हो गई। ज़बरदस्त चाय, गुड। खानपुर जंक्शन पहुंच गया हूँ, और खानपुर पे आज एक रेल फैन से भी मुलाकात हो रही है। इन रेल फैन का पिछली दफ़ा भी यही शिकवा था कि भाई खानपुर आए और मुझे बताया नहीं। तो मिलते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। नाम बताएं जनाब अपना। नाम सलाम रफीक है, हाँ? और मैंने एसएससी की भी है, मैं इनका बहुत बड़ा रेल फैन हूँ, मुझे बहुत खुशी हुई इनसे मिल के, और बस आप खैरियत से जाएँ। चलें बहुत शुक्रिया जनाब, आप आए बहुत शुक्रिया रात के इस टाइम मिलने के लिए, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। खानपुर रेलवे स्टेशन से रवाना हो गए थे, और अब पूरे 9 बज गए हैं, और मैं तो चला हूँ सोने, क्योंकि आज के पूरे दिन की कवरेज से मैं काफ़ी ज़्यादा थक गया था, और सुबह इंशाल्लाह मेरा इरादा रोज़ा रखने का भी है। वैसे तो अल्लाह ताला ने मुसाफिरों को सहूलत दी हुई है कि अगर वो ताकत रखते हैं रोज़ा रखने की तो रख लें, वरना उन्हें छूट है, वो उसको छोड़ भी सकते हैं, और बाद में कभी उसकी
कज़ा भी रख सकते हैं, लेकिन मैं क्योंकि हेल्दी फील कर रहा हूँ तो इंशाल्लाह ताला मेरा इरादा है सुबह का रोज़ा रखने का है। मैं सहरी के वक्त उठूँगा और फिर उसका भी रिव्यू करेंगे कि यहाँ की जो डाइनिंग कार या पेंट्री कार है उसमें सहरी कैसे तैयार हो रही है और लोगों को सहरी की क्या सहूलत है। तो अब मैं सो जाऊंगा, तकिया चादर मुझे मिल चुकी थी, बेडिंग मेरे पास मुकम्मल है, एसी बहुत ज़्यादा कूलिंग कर रहा था तो मैंने फ़ैन बंद कर दिया है और अभी बड़ा अच्छा टेम्परेचर है, कम्फी है बहुत ज़्यादा। कोई और मुसाफिर नहीं आया मेरे केबिन में, पूरा 6 का केबिन मेरे पास ही है, तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है इस वक्त। मैं अच्छा इंजॉय कर रहा हूँ सफ़र, तो इंशाल्लाह फिर मिलते हैं सहरी के वक्त। दरमियान के जो रेलवे स्टेशन हैं, रहीम यार खान, सादकाबाद और फिर सिंध में घोटकी वगैरह, आगे रोड़ी जंक्शन, ये हो सकता है मिस हो जाएं। अब देखते हैं कि सहरी जब होती है उस वक्त ट्रेन कहाँ पहुँची होती है। अभी तकरीबन 1 घंटे से कुछ कम लेट है ट्रेन, तो देखते हैं क्या होता है। और मेरा प्रोग्राम भी कंफर्म हो चुका है, मैं हैदराबाद जंक्शन ही उतरूँगा क्योंकि वहाँ पे जो मेरे दोस्त हैं वो बहुत ज़्यादा इसरार कर रहे हैं कि आप हैदराबाद पर उतरें और कल की इफ्तारी साथ करें, तो लेट इट बी, सहरी करके इंशाल्लाह ताला हैदराबाद पे अपने सफ़र का इख्तिताम करूँगा। तो मिलते हैं सुबह सहरी पर, गुड नाइट। अस्सलाम वालेकुम, नया दिन शुरू हो चुका है और मैं भी सहरी करने के लिए उठ गया हूँ। तकरीबन इस वक्त 4 बज रहे हैं और नवाबशाह तकरीबन पहुँचने वाले हैं। नवाबशाह पर जो सहरी का टाइम है वो 4:38 है, तो सहरी करते हैं। मैं दूसरी एसी बिज़नेस क्लास की कोच में आया हूँ सहरी करने के लिए, जहाँ पर इनका स्टाफ भी सहरी कर रहा था, तो एक सादा सी सहरी मैं कर रहा हूँ जिसमें वो रात वाला जो कोरमा था वो है और 2 नान है, उसके अलावा चाय भी मंगवाई है। ये वाली कोच ओल्ड सीएनआर कोच है, उससे डिफरेंट होती है ये जो मैं जिस कोच में हूँ, क्योंकि इसमें लगेज का एरिया नहीं है, ये सीएनआर का पुराना मॉडल है। इसके अलावा एलसीडी टीवी भी चल रहा है इधर, मैंने अपने वाले कंपार्टमेंट में एलसीडी टीवी चलाया ही नहीं क्योंकि सफ़र के दौरान टीवी मैं देखता नहीं हूँ, लेकिन बहरहाल ये वर्किंग में है और इसमें 2-3 चैनल्स भी आ रहे हैं, तो ये सहूलत जो है वो वर्किंग कंडीशन में है। चलें सहरी करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाबशाह आ रहा है और चाय भी पीते हैं, नींद अपनी भगाते हैं थोड़ी। चाय का जायका वैसे ही है जैसे रात में था, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत अच्छी सहरी रही मेरी माशाल्लाह। नवाबशाह पहुंच गई ट्रेन, प्लेटफॉर्म आ रहा है बिल्कुल। नवाबशाह के मुताबिक 4:38 है, अभी भी 1/2 घंटा है, चले। सुबह का खूबसूरत मंज़र और टंडो आदम जंक्शन पहुंचने के बाद अब यहां से रवाना हो रहे हैं। काफ़ी देर ट्रेन इधर खड़ी रही है टंडो आदम जंक्शन पर, तकरीबन 20 मिनट, क्या पता क्या मसला था क्योंकि आगे तो कोई ट्रेन है भी नहीं। बहरहाल अगला स्टॉप होगा हैदराबाद जंक्शन और वहीं पर मैंने अपने सफ़र का इख्तिताम करना है। AG-30 की कुछ चगिंग साउंड सुनते हैं।
हैदराबाद के बिल्कुल नज़दीक पहुंच गए हैं। ये सामने जो लाइन आपको नज़र आ रही है ये हैदराबाद से मीरपुर खास और खोखरा पार वाली ब्रांच लाइन है, और दूसरी तरफ जो रोड है जिस पर ट्रक चल रहे हैं वो हैदराबाद मीरपुर खास ड्यूअल कैरेज वे है। तो ये एक बहुत बड़ी निशानी होती है जब हैदराबाद जंक्शन करीब होता है। अभी कुछ ही देर पहले यहाँ से 150 डाउन मेहरान एक्सप्रेस गुजरी है। थोड़ा सा हम पहले होते तो पैरेलल एक्शन देखने को मिलता। बहरहाल तकरीबन 5 किलोमीटर का फासला है हैदराबाद जंक्शन स्टेशन का, वहाँ पहुँचते हैं और अपने सफ़र का इख्तिताम करेंगे और अपना ऑनेस्ट रिव्यू भी मैं पेश करूँगा जो इस सफ़र के दौरान मैंने महसूस किया। SSR ग्रुप के अंडर इस ट्रेन का पहला रन, तो हैदराबाद तक साथ रहिएगा। हैदराबाद जंक्शन का यार्ड आ गया है और इस मुकाम पर बड़ी कंफ्यूजन होती है कि कौन से प्लेटफॉर्म पर ट्रेन को रोका जाएगा, लेकिन मेरे ख़्याल में जिस तरफ मैं खड़ा हूँ यहीं पर ही प्लेटफॉर्म आएगा। ये भी तो एक डायमंड ही तरह का बना हुआ है ना, तो इसको क्यों नहीं डायमंड क्रॉसिंग कहते। बहरहाल तकरीबन अपने वक्त मुकर्रा से 1.5 घंटा लेट है ये। 5 बजे इसको इधर पहुंचना था, 6:30 हो रहे हैं अभी। खैर मुल्तान से ही आधा घंटा चली थी और बाकी 1 घंटा जो है ये रास्ते में लेट हुई है। ज़्यादातर मेरा सफ़र रात का सोकर गुज़रा क्योंकि पूरा दिन की कवरेज की थी उधर मुल्तान कैंट रेलवे स्टेशन पर, थका हुआ था और सुबह सैरी के लिए भी उठना था, और साथ साथ क्योंकि मैं AC बिज़नेस क्लास कोच में था तो उसकी कंफर्ट में नींद तो आ ही जाती है। पहुंच गए जनाब हैदराबाद जंक्शन और AG 30 खरामा चलते हुए आगे की तरफ रवाना हुआ। ये मुझे लगता है बिल्कुल ही मेरी जो कोच है पेडेस्ट्रियन ब्रिज के नीचे जाकर रुकेगी। चलें, ये तो आसानी होगी कि आराम से उसके ज़रिए बाहर निकल जाऊंगा। अभी जैसे ही नीचे उतरता हूं आपको बताता हूं कि मेरा सफ़र कैसा रहा। आज के जो हमारे ट्रेन मैनेजर साहब हैं साद रफ़ीक साहब, जो कि हमारे रेलवे मिनिस्टर भी हैं, तो साद रफ़ीक साहब बहुत अच्छा सफ़र रहा आपके साथ। हैदराबाद जंक्शन आ गया जी, मैं उतर रहा हूँ, तो बहुत अच्छा आप लोगों ने इसको मैनेज किया है पहले ही दिन। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़। हैदराबाद पर मेरे दोस्त नुमान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, आपने तो कहा था रिक्शा करके आ जाना हैं? चलें, थैंक यू सो मच। यू 26 डाउन बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस पर मेरा पहला सफ़र ख़त्म हुआ प्राइवेट होने के बाद, और बहुत अच्छा सफ़र रहा।
सारे मुझे कंफर्ट में मैंने गुजारा है ये सफ़र, सिर्फ क्योंकि ये ऑनेस्ट रिव्यू है। मैं इसमें अगर कुछ शॉर्ट कमिंग्स थी वो भी मेंशन करना चाहूँगा। तीन चीज़ें हैं जिस पे जो SSR ग्रुप है वो ठीक कर दे तो और बेहतर एक्सपीरियंस हो सकता है। नंबर वन है एमेनिटीज़, वॉशरूम्स में जो सोप वगैरह है उसकी प्रोविज़न लाजमी बनाए। और नंबर टू है वाईफाई, क्योंकि जो इनके डायरेक्टर साहब हैं उन्होंने कहा था कि वाईफाई होगा ट्रेन में, तो मेरे ख्याल में आज शायद पहला दिन था, अभी वो जल्दी में इंस्टॉल नहीं कर पाए, तो होपफुली नेक्स्ट फ्यू डेज कर देंगे। और तीसरी एक चीज़ है कि फ्यूमिगेशन की ज़रूरत है कोचेस में। बहरहाल ये मेरा एक ऑनेस्ट रिव्यू था। 6029 भी रवाना हो रहा है, पीछे चेन पुलिंग हुई थी इसलिए अपने मुकर्रर करदा जगह से पहले ही रुक गए थे। तो उम्मीद करता हूँ आपने AG की गन करज गुजर जाए, फिर मैं अपनी बात कंटिन्यू करता हूँ। क्या बात है जी, AG 30 की ज़बरदस्त। तो उम्मीद करता हूँ आपने इस जर्नी को पसंद किया होगा। इंशाल्लाह बहुत जल्द किसी नए सफ़र और किसी नई जगह रेल फैनिंग के साथ हाजिर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़।